चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की वीडियो। ये स्पीकर का साउंड नहीं आ रहा, बटन ख़राब हो गया, जो बटन काम नहीं कर रहा, ऑन ऑफ नहीं हो रहा। दबा के रखे तो चल रहा, फिर छोड़ते ही बंद हो जा रहा है। जो शोरूम में भी बोला था मैं, लेकिन जो सो बटन चेंज करना पड़ेगा, 1000 रुपीज़ लगते और एक दिन छोड़ना पड़ेगा वो बोल के बोले थे। इसलिए मैं घर पे रिपेयर करने की कोशिश कर रहा हूँ मैं। चलिए देखिए, आप पूरी वीडियो देखते रहिए। उसके बाद में आपको ग्रिप बाहर खींच लेना पड़ेगा। इसको बाहर खींच करके उसके ऊपर एक 2-3 स्क्रू है, वो स्क्रू खोलने के बाद में जैसा आपको बटन खोलने के लिए मिल जाएगा आपको। ये देखिए, ये स्पीकर का बटन है। यहाँ पे स्क्रू है, देखिए 2 स्क्रूआ हैं, वो स्क्रू खोलिए आप पहले। उसके बाद में जैसा आप ऑन ऑफ का जो बटन है वो निकाल सकते हैं आप। ये देखिए, ये ऑन ऑफ का बटन है जो निकल गया। अब ये जो ब्लू कलर का है वो जो सो बटन है ऑन ऑफ होगा। उसके ऊपर वाइट कवर है, जो 2 तरफ से लॉक है वो कवर को आप स्क्रूड्राइवर से दबा करके लॉक खोल सकते। लॉक खोलने के बाद में ये देखिए, लॉक खुल गया, ये बाहर निकल गया। इसको 2 तरफ है, पट्टियाँ 2 तरफ थी, एक पट्टी तोड़ दिया मैं, लॉक नहीं खुल रहा था तो, लेकिन वो इजी खुल जाएगा। आपको वीडियो बनाने के लिए वो एक पट्टी में तोड़ दिया। उसके बाद में ये बटन है, जो इसके अंदर स्प्रिंग है, एक स्प्रिंग वगैरह से वर्क कर रहा हो, जो ऑन ऑफ हो रहा। ये देखिए, इस तरह से इसका बटन निकाल लीजिए आप बाहर। ये स्क्रू, ये एक स्प्रिंग है इसके अंदर, ये देखिए। आप खोलेंगे जब समझ में आ जाएगा आपको। जैसे एक बार वीडियो देख लिए तो आपको समझ में आ जाएगा क्या है क्या नहीं। सो ये एक पिन है, जो अपन बटन दबाते ऑन हो के जो सो उसको जाके टच हो रहा हो। अंदर 2 साइड में क्लैंप लगे हुए, वो क्लैंप को टच हो रहा, ऑन हो जाता है। उसके बाद में जैसे आपको साउंड होगा, फिर जैसे पुश करेंगे आप वापस, फिर ये ऊपर की तरफ में आ जाता है बटन। ये देखिए, एक पिन है, उसके अंदर भी एक स्प्रिंग है। मैं आगे खोल के बताता हूँ मैं आपको। देखिए, ये देखिए, ये पिन है, जो पिन के ऊपर कार्बन आ गया था, और इसके अंदर जो स्प्रिंग है वो स्प्रिंग भी थोड़ा खींच करके फिर से डाल दिया मैं उसके अंदर। और वो पिन में कार्बन आने की वजह से भी थोड़ा ऑन ऑफ बटन नहीं हो रहा था। वो टच होने के बावजूद भी जो है सो स्पीकर ऑन नहीं हो रहा था। थोड़ा साफ़ करने से पिन साफ़ हो गया। अब ये देखिए, ऐसा इसमें बिठा देंगे। उसके बाद में आपको इसमें बिठाना पड़ेगा, ये इसके अंदर क्लैंप में। मैं बताता हूँ आपको, देखिए।
ये देखिए यहाँ पर ये पिन ये दोनों साइड में टच होगा, जैसा अपन बटन को पुश करते ही जाकर उसको टच होता है जैसे बटन, उसकी वजह से स्पीकर ऑन हो जाता है। ये देखिए, और ये छोटी जो बारीक पिन है नीचे साइड में उसकी, ये यहाँ पर इसके अंदर जो है सो ऑन ऑफ के लिए जैसे ही अपन पुश करते ही यहाँ पर आके इस खांचे में बैठ जाती है। खांचे में ऑन करने के लिए जैसे पुश होता, फिर सेकंड बार पुश करते वो फिर के बाहर निकल जाती, इसलिए जैसे ऑन ऑफ होता बटन वो। ये देखिए, पिन को इधर साइड में हटा करके बिठा दीजिए आप। ये स्प्रिंग लगा करके, ऊपर भी स्प्रिंग है, एक अंदर स्प्रिंग है इसके, उसके बाद पिन है, वो पिन के बाद फिर उसके ऊपर स्प्रिंग लगा करके अब वो क्लैंप को जो अंदर पट्टी है वो पट्टी को साइड में हटा करके राइट साइड की तरफ हटा करके उसको पुश कर दीजिए, वो अंदर जाके बैठ जाएगी वो उसके अंदर। ये देखिए, ऑन करके देखते हैं। ये देखिए ऑन हो गए। चलिए, ये पट्टी है जो लॉक है, ये उसके ऊपर कवर बटन के ऊपर बैठेगा। ये देखिए, दो तरफ आती पट्टी लॉक उसको, लेकिन ये एक ही तरफ है। मैं एक तरफ का कट कर दिया, वो खोलते समय नहीं खुल रहा था तो कट कर दिया मैं। आप जो सो दोनों तरफ का भी पुश करके खोल ले सकते हैं आप। ये देखिए, अंदर जाके बैठ जाएगी वो दबाने से। आहिस्ता से साइड से दबाइए। ये देखिए, बैठ गई इसके अंदर। अब इसके बाद में आपका बटन ऑन ऑफ काम करेगा, बाहर नहीं आएगा बटन वो। क्योंकि एक साइड में पट्टी नहीं है, इस वजह से थोड़ा फेविक्विक लगा करके मैं इसको जैसे बंद कर देता हूँ। चलिए दोस्तों, ये यही आज की वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए।